तैयार हो जाओ। जापान के फर्स्ट डिवीजन डिफेंस फोर्स के कैप्टन केन नारुमी से हो गया बस थोड़ा प्लैटिनम रैंक मिलेगा यस कम ऑन थोड़ा और कम ऑन यस कर सकते। यस मैं प्लैटिनम बन ही गया। 5 किल और 4 असिस्ट मिल गए। मेरा PS5 टूट गया। ऐसा क्यों किया एजी? मैंने बोला था ना। फर्स्ट डिवीजन का कैप्टन होने के नाते मुझे तुमसे सिर्फ एक ही चीज की उम्मीद है। और वो क्या चीज? हम इस काइजू से लड़ेंगे तब इसका जवाब तुम्हें मिल ही जाएगा। इसी लड़ाई में तुम जान जाओगी कि मैं क्या कर सकता हूँ।